दोस्तों हमारे सौर मंडल में कुल 9 ग्रह है, जिसमें से सबसे बड़ा बृहस्पति है। लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि बृहस्पति के कुल 79 चंद्रमा है जो उसके चारों ओर चक्कर लगाते रहते हैं, जिनके बारे में विस्तार से अध्ययन के लिए 2011 में अमेरिकी स्पेस एजेंसी नासा ने जूनो नाम का यान लॉन्च किया था, जो कि बृहस्पति की कक्षा से नई नई जानकारियां भेज रहा है। हाल ही में जूनो बृहस्पति के सबसे बड़े चंद्रमा के पास से गुजर रहा था, तभी वहाँ पर उसे अजीबोगरीब आवाजें सुनाई दी। ये आवाजें एकदम भूतिया लग रही थी। जूनो ने इसे तुरंत रिकॉर्ड किया और पृथ्वी पर मौजूद अपने कंट्रोल सेंटर भेज दिया। अब नासा ने इस ऑडियो रिकॉर्ड को जारी किया है, जो कि कुछ इस प्रकार है। दोस्तों आपको क्या लगता है इस ऑडियो के बारे में? कमेंट में जरूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।